हे हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो ये देख सकते हैं हम लोग करीबन 8:30 बजे अपने रिलेटिव के घर पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पे हमारा पैर धुलाई हो रहा है, तो हम सब बैठ चुके हैं और बातचीत कर रहे हैं कि हमारा सफ़र कैसा रहा नहीं रहा, ये सब बता रहे हैं। और यहाँ पे मेरा भी पैर धुलाई हो रहा है। फिर हम लोग बहुत थकने के बाद अब रेस्ट करने का मन कर रहा है, भूख भी लग रहा है। तो फिर सोचे कि हाँ, थोड़ा रेस्ट करके उसके बाद में डिनर करेंगे। तो इसी तरह हमारा यहाँ पे स्वागत हुआ और उसके बाद में फिर हम लोग थोड़ा सा बातचीत करने लगे सारे परिवार मिलके। फिर यहाँ पे हमारा फिर डिनर तैयार हो गया था, तो हम लोग किचन की ओर चले गए। तो देख सकते हैं किचन में किस तरह से इतना सुंदर लग रहा था किचन, और चूल्हे में बनाया हुआ खाना गर्मा गर्म। तो हम लोग सब बैठ गए खाने के लिए, और हम लोग जल्दी भी खा रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी बहुत लेट हो चुके थे कि इतना रात, फिर रेस्ट भी नहीं था और सुबह हम लोग को फिर जल्दी उठना है और घूमने के लिए निकलना है। तो हम लोग जल्दी से खाना कंप्लीट कर लिया। रात के कितने बज रहे हैं अभी? 10:30, और अभी तक कोई सोया नहीं है। जहाँ पे एक बेडरूम, ये इन लोग के लिए है। हम जा रहे सोने। सो के दिखाओ। बेड होते हुए भी सब नीचे सो रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो हम लोग पहुंच गए हैं, जो ये गांव का नाम है महुआ डाँड़। तो हम लोग नेतरहाट आए थे, तो लेकिन यहाँ पे सनराइज सनसेट देखना थोड़ा लेट हो गया, तो हम लोग नेहा के घर आ गए। तो नेहा लिशा की फ्रेंड है, जो मेरी ननद है, और इधर लिशा झाड़ू कर रही है। तो अभी हम लोग थोड़ा सा नाश्ता बनाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो आप लोग को घर भी दिखाएंगे, और गांव का घर और नाश्ता भी क्या बन रहा है वो दिखाएंगे। उसके बाद हम लोग घूमने निकलेंगे, तो आप लोग को दिखाएंगे। आप लोग वीडियो में बने रहिए। हेलो फ्रेंड्स, देखिए मैं बना रही हूँ मड़वा रोटी, जिसको बोलते हैं रागी का रोटी। इसको गोबर मत समझिए, रागी का कलर यही होता है। तो गांव में चूल्हे में बनाने का स्वाद अलग है। ये इस तरह शेप नहीं बना पहले, पता नहीं, मत दिखाओ अभी, पलटेगा नहीं तो। वही तो थोड़ा चिपक रहा है। हाँ, थोड़ा सा डालेंगे का। ठंडा पानी थोड़ा डालना पड़ेगा, गर्म। कुछ कहना चाहते हैं? टिप्पणी नहीं, कुछ नहीं करना चाहते हैं। कि ज्यादा थोड़ा सा उसको हवा देके सुखाइए ना भाभी, पकाइएगा ना। हाँ, थोड़ा देर छोड़ दीजिए। उसके बाद इतना मोटा भी ठीक है, इतना मोटा ठीक है। ठीक है, मोटा मतलब मैं तो पतला पतला बनाती हूँ ना, तो माँ बोल रही कि तो मोटा मोटा ठीक है, 2-3 मिनट हो जाएगा तुमको। जल्दी जल्दी तुमको बनाना आता है? बिट्टू आ जा वीडियो में मेरे साथ, जल्दी जल्दी। हेलो फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, मेरे साथ कौन है मेरा हेल्प करने के लिए? बिट्टू द बॉस। ऐसे करो, ऐसे करो, उधर देख के हेलो बोलो। क्या आप मुझे देख रहे हैं? बोलो मेरे फ्रेंड्स सब, चलो मेरा स्कूल का फ्रेंड सब मुझे देखना वीडियो में, बोलो उधर दिखा दो अपना चेहरा, तो देखेंगे। अच्छा, बिट्टू बना रही है वीडियो बोलने में ना। हम लोग क्या बना रहे हैं अभी? रोटी बना रहे हैं हम लोग। अब हम लोग अब ये पुसी कैट को हम लेके आएगा वीडियो में, लेके पकड़ो, ले जाओ। ए बैठा, इधर आओ, बैठा, बोलो बोला। आ जा, नहीं काटते। चल, तुम बड़ी हो गई है रे, गोदी चाहिए तुमको बेबी। इधर वॉइस ओवर कर देंगे ना। ले सुबह का ब्रेकफास्ट है, ये है मड़वा का रोटी, जो गांव में ज़्यादा मिलता है। यहाँ है
देख सकते हैं गोदी का सब्जी है, आम का अचार है और रात का चिकन है। तो इसे अब फाइनली बनाने के बाद खाने वाली हूँ। आप लोग को जरूर बताऊंगी कैसा लगा। देख के तो पता ही चल रहा है गाँव का प्लेटर कितना टेस्टी लगेगा। थोड़ा कॉम्बिनेशन अलग है, स्वाद खत्म कर दी टंगरी लवर। सूखा टंगरी चिकन सूखा टंगरी। तो यहाँ हम सब तैयार होकर निकल पड़े वाटरफॉल की तरफ। तो यही रास्ता जाती है वाटरफॉल की तरफ। बैग से दो ना, पकड़ो तो इसको। हम लोग कहाँ जा रहे हैं बिट्टू? हम लोग वाटर पार्क जा रहे हैं। ये है बिट्टू का लुक। बिट्टू हेयर स्टाइल दिखा देना अपना। देखो हाँ। तो हम लोग कहाँ आए हैं? हम लोग वाटर पार्क जा रहे हैं। हम लोग वाटर पार्क जा रहे हैं। हम लोग थक गए और फिर हम लोग थक गए। बहुत ज्यादा दूर थक गए। लेकिन ये रहा मार्केट। अच्छा बिट्टू हम लोग पहुंच गए ना। अच्छा बाल ऐसे करो। अच्छा आ जाओ। बिट्टू अभी उतर रही है और इधर है मामू। तो ये रहा टूरिस्ट एरिया। हम लोग जो पहुंच गए हैं वाटरफॉल के सामने। इधर हमारी गाड़ी पार्क हो गई है। हेलो फ्रेंड्स। इधर है मेलविन। हेलो फ्रेंड्स। हम लोग ओए बंदर, ओए कहाँ चाहिए? ये देखिए एक यूट्यूबर इधर है और ये तो नहाने का हुलिया में रेडी है। वो नहाने आए हैं और ये एक नहाने आए हैं और हम लोग सिर्फ घूमने आए हैं। इन लोग नहा के रेडी होंगे। और इधर माँ है, माँ हेलो। अच्छा जी। और इधर हम लोग पार्क कर चुके हैं। अब चलेंगे हम लोग एंट्रेंस की ओर। तुम नहाने आई है सच? इधर बाबा है, ये भी नहाने का गेटअप में है। अविनाश भी नहाने का गेटअप में है। बिट्टू पहली बार कहीं आए। बताओ कैसा लग रहा है? अच्छा। अच्छा लग रहा है। मम्मी को मिस कर रही हो? हाँ इधर देख के बोलो। मम्मा को मिस कर ली। मम्मा को मिस कर रही है लेकिन आई है। अरे भागो भागो। अच्छा बिट्टू का फुल गेटअप दिखाते कैसे रेडी हुई है। बिट्टू इधर देखो क्या पहनी हूँ। वाह वेरी ब्यूटीफुल। हेलो फ्रेंड्स करो बिट्टू हेलो करो। तो बिट्टू बताओ कहाँ पहुँच गए हम लोग? वाटर पार्क। वाटर पार्क। और बताओ क्या क्या है? हाँ मस्ती करेंगे। अच्छा ठीक है आप लोग आगे बने रहिए। बाय। चलो हम लोग को फोटो खिंचाना है। वो लोग कैमरा लाया नहीं। अभी हाँ। हमको भेज रहा पार्किंग में हाँ जाकर। तो ठीक है ना उसका ये हम लोग वो करेंगे पैसा वसूल। हम लोग पूरा फोटो खिंचाएंगे फिर। तो हम लोग को जाना पड़ेगा। बिट्टू गोदी हो गए। हाँ मामू को। अरे तो ये चले हम एंट्री कर रहे हैं अंदर की ओर वाटरफॉल की ओर। काफ़ी लोग आए हुए हैं। अब हमारा फैमिली जा रहा है। कैमरा आ गया। अरे मैं कहाँ घुस रही हूँ। लोथ जलप्रपात प्रवेश द्वार। काफ़ी लोग आए हुए हैं और वापस भी रिटर्न हो रहे हैं और हम लोग अभी एंट्री कर रहे हैं। ये देखिए इतना ऊपर चढ़ना है और यहीं से दिख रहा है। आप लोग अगर ध्यान से देखेंगे तो वाटरफॉल यहीं से दिख रहा है। तो अब हम लोग सीढ़ी की ओर से, बाकी पब्लिक लोग भी इधर से आ जा रहे हैं। मेलविन से हेलो टू माय कैमरा। तो मेलविन ऐसा लग रहा है जैसे वो ट्रैकिंग पे आया है पूरा बैग वोग लेके। मेलविन
Are you enjoying? Yes. Look at this. Can you see the waterfall from here? Yes. Where is the waterfall? Come on, show me. I don't know. Can you see from here? Yes. Yes. तो यहाँ पे वाटरफॉल यहाँ से दिख रहा है और ये है देख। तो मेलविन लग रहा है ट्रैकिंग कर रहा है उस तरह से और थक गया। बस हो गया। तो ये रहा और आगे जाना है। आगे भी इन लोग का तो नहाने का प्लानिंग था, मेरा नहीं, कुछ 2-3 इन लोग को, इसको भी नहाने का प्लानिंग था। क्या बात है, प्लानिंग खराब नहाने का। बहुत तेज है और दूध चाय बह रहा है तो फिर नहीं नहा। दूध चाय बह रहा है पानी दूध चाय की तरह लग रहा है, इसलिए इन लोग का नहाने का प्लानिंग कैंसल। एक बार ही आए थे उस समय अच्छा था, एक बार ही आए थे उस समय अच्छा लगा था, पानी साफ था, लेकिन अभी जस्ट बारिश खत्म हुआ है इसलिए दूध चाय बन के निकल रहा है। तो ये जो देख सकते हैं यहाँ पे, और ये पूरा यहाँ का व्यू देखिए कितना ऊंचाई में है और हम लोग इस चट्टानों को। ये झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। जलप्रपात। हाँ, तो झारखंड इसे लोथफॉल प्लस बूढ़ा घाट भी कहते हैं। अच्छा, इसी को बूढ़ा घाट। इसके बाद हम लोग कौन सा, इधर आना, रुको, इसके बाद हम लोग कौन सा पॉइंट में जाने वाले हैं? इसके बाद हम लोग जाएंगे नाम भुला गए, S4 समथिंग। सुगा कुछ सा। हाँ, सुगा बांध। वो अच्छा है जगह। वो भी है, अच्छा है। और ये है बाहुबली वाला पिक्चर शूटिंग हुआ था, जैसे लगेगा। अच्छा, यहाँ का सीन जो लगेगा कि बाहुबली वाला मूवी का जहाँ शूट हुआ था, लेकिन वो नहीं है ये। तो देख सकते हैं आप लोग, रास्ता जो ख़त्म ही नहीं हो रहा है, यहाँ का जो ख़त्म ही नहीं हो रहा है रास्ता। कहाँ तक चढ़ान है, ये छोटा सा पानी का स्रोत वहाँ तक चढ़ान। तो यहाँ लिखा हुआ है लोध वाटरफॉल, जो कि हम लोग पहुँच चुके हैं और यहाँ से भी वाटरफॉल दिख रहा है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है यहाँ से। तो हम लोग और आगे बढ़ते चले गए। फाइनली हम लोग पहुँच गए मेन झरना की पहले पास। ऐसे स्टेयरकेस नहीं था, ये पूरा चट्टान था। हाँ, तो इसी को। चट्टान में चढ़ के आते थे, हाँ, वहाँ पहुँचते थे। अभी टूरिस्ट प्लेस बनाने के, जैसे टूरिस्ट प्लेस बना ना, हाँ, तो थोड़ा इम्प्रोवाइज हुआ और ये सब बन गया ना, ये सारा बन गया। और यहाँ पे सिक्योरिटी भी दिया हुआ है। बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ पे देख रेख का काम करते हैं। और ये फाइनली फॉल हम लोग के आंखों के सामने। वैसे ये फॉल आ कहाँ से रहा है? ये ऊपर झरना है। मतलब सेम बाहुबली पिक्चर वाला, ऊपर में है देव सेना। कौन सा सेना का घर? अब मजा है। मेरा तो हालत ख़राब हो चुका है, लेकिन जब तक है जान, हिम्मत नहीं हारना है। फॉल देखने आए हैं तो एकदम नज़दीक से देखना ही है हम लोग को। फ्रेंड्स, ये है वो खूबसूरत नज़ारा। ओ माय गॉड, इतना सुंदर दिखता है। लाइफ में ये मेरा फर्स्ट टाइम है कोई वाटरफॉल को इतने नज़दीक से देख रही हूँ। मतलब अरे वाह, सच मुझे बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। आप लोग
तो फ्रेंड्स, हम लोग लोथ फॉल देखने के बाद हम लोग फिर वहाँ से निकल पड़ रहे हैं, क्योंकि हमें फिर दूसरा डेस्टिनेशन भी जाना है, जो कि आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वो भी दिखाएंगे हम लोग। तो एक दिन में दो जगह घूमने का मज़ा ही कुछ और है। तो फिर हमारा पूरा परिवार अब एक एक करके निकल रहा है सब वहाँ से, क्योंकि हम अब चलेंगे गाड़ी की ओर। तो आप लोग वीडियो बने रहिए आगे तक। और आप लोगों को कैसा लगा हमारा वीडियो, प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिएगा। और आगे बने रहिए, वीडियो अभी तक ख़त्म हुआ नहीं है, आगे और एक पार्ट है जिसमें आप लोगों को पूरा वीडियो दिखाएंगे। एंड वेरी वेरी थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।